नमस्ते यूट्यूब फैमिली। आज की इस वीडियो में आपको एक नया टाइप का एक एक्सपेरिमेंट देखने को मिलेगा। मैंने कुछ दिन से सोचा था इस बाइक में एक साइलेंसर लगाऊंगा, तो पास में एक दुकान है वहाँ पे जाऊंगा और जितने भी साइलेंसर मिलेगा वो साइलेंसर लेके आऊँगा और लगा के टेस्ट करके साउंड आपको सुनाऊँगा मैं, और माइलेज भी टेस्ट करके एक एक साइलेंसर में कितना माइलेज मिलता है अलग अलग साइलेंसर में, वो आपको टेस्ट करके मैं दिखाऊंगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए पहले दुकान जाते हैं। तो हम आ गए जहां आना था। देखिए केसरी बस स्टैंड का ऑपोजिट में इस साइड का ऊपर जो दुकान है द बाइकर्स जोन, यहाँ पे जाऊँ। ये है वो दुकान जहाँ पे बुलेट का साइलेंसर क्या क्या है मैं लूँगा। अभी तक शोकेस में डॉल्फिन साइलेंसर है, डॉक्टर 60 पंजाब ये है, ये इंदूरी है। देखते हैं कितना क्या दाम है इसका। बहुत चीप दाम में यहाँ पे मिलता है, अगर किसी का लेना है तो आप ले सकते हैं। देखिए बहुत सारा चीज़ है, हेलमेट का पूरा शोकेस है यहाँ पे, और ये है बहुत कम प्राइस में यहाँ पे मिलता है। ये है ओनर का नाम जीतू भैया है हमारा। अब इसका मैं कार्ड है वो भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। विद्युत मंडल फ़ोन नंबर है, अगर किसी का कुछ इंक्वायरी है तो आप फ़ोन कर लीजिए। तो देखिए अभी मैं आ गया साइलेंसर लेके, और क्या क्या साइलेंसर मिला आप देख सकते हैं। ये है शॉर्ट पंजाब का पूरा इधर से उधर दिखता है, तो छोटा वाला रहता है। और एक लॉन्ग पंजाब मिलता है, लेकिन वो लॉन्ग पंजाब अभी मुझे मिला नहीं। उसके बाद एक मिला डॉल्फिन बोल के, डॉल्फिन में भी इधर से उधर दिखता है। अंदर में कुछ कटलेट लगा हुआ है, कटलेटिक। और एक मिला मुझे इंदूरी, वो आते वक्त गाड़ी से गिर गया और उसका ऊपर से एक गाड़ी चला गया। देखिए कैसा हाल हुआ, आते आते रास्ते में गिर गया। लेकिन यही सबसे अच्छा हो सकता है, इधर से उधर दिखाई नहीं दे रहा है। इसका अंदर वो अलग सा जेट टाइप का एक स्लैब बना हुआ रहता है। तो ये 3 साइलेंसर मुझे मिला है। एक है इंदूरी, और ये है शार्क, और ये शॉर्ट पंजाब। तो इसको हम लगाएंगे। वो साइलेंसर लगाने से पहले एक बार स्टॉक साइलेंसर का आवाज़ सुन लीजिए, चेक करिए। ये है आइडियल साउंड। और रैप, इसका साइलेंसर उतरने के बाद कैसा साउंड आता है ये भी एक बार चेक कर लीजिए। ये तो बहुत अच्छा साउंड आता है। इतना लग रहा है मुझे सभी साइलेंसर से ऐसा नेगेटिव बहुत अच्छा साउंड आ रहा है। ये है रैप करने के बाद ये साउंड आता है। अभी फिट हो गया इंदूरी लगाने के बाद आप एक बार साउंड चेक कर लीजिए। ये है आइडियल पे साउंड। रैप करके सुनाता हूँ आपको।
अभी लग चुका है शॉर्ट पंजर। इसका भी साउंड एक बार चेक कर देता हूँ। ये है आइडियल पे साउंड है। आपको एक बार रैप करके सुनाता हूँ। ये थोड़ा उससे थोड़ा लाउड है और बेस ज़्यादा मार रहा है, लेकिन साउंड में ज़्यादा अंतर नहीं है इन दूरी से। अभी लग चुका है डॉल्फिन। अभी मैं स्टार्ट करके देखता हूँ कैसे साउंड आता है। ये थोड़ा ज़्यादा बेस है, लाउड भी है, बेस भी है। ये अभी आइडियल पे है, आइडियल का साउंड आप सुन सकते हैं। एक बार थ्रोटल दे के आपको सुनाता हूँ। बहुत लाउड भी है और बहुत बेस भी है, बेस भी ज़्यादा मार रहा है। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, इसलिए नेक्स्ट वीडियो में इन सभी साइलेंसर का माइलेज टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करके रखिए। नेक्स्ट वीडियो आपके पास आ जाएगा। जय